अमित जी आपके लिए बहुत ही बेहतरीन सारी रिंगटोन प्रस्तुत कर रही हूँ। पसंद आए तो इसे ज़्यादा ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर मुझे सपोर्ट करें। तो आइए सुनते हैं कि इस कदर हम यार को मनाने निकले, कि अमित जी इस कदर हम यार को मनाने निकले, कि अमित जी उसकी चाहत के हम दीवाने निकले, कि उसकी चाहत के हम दीवाने निकले। जब भी उसे दिल का हाल बताना चाहा, जब भी उसे दिल का हाल बताना चाहा, उसके होठों से वक्त ना होने के बहाने निकले, उसके होठों से वक्त ना होने के बहाने निकले।